लोगों में अक्सर ऐसी धारणा है कि हमें जब खांसी है या बलगम है तो उस समय हमें दही नहीं लेनी चाहिए, डेयरी प्रोडक्ट नहीं लेने चाहिए और केला नहीं लेना चाहिए, जो कि बिल्कुल ही गलत है। इनफैक्ट बड़ी अच्छी और इम्पॉर्टेंट और अच्छी खबर आपके लिए ये है कि दही खाना किसी भी तरह की खांसी में फ़ायदेमंद होता है। डेयरी प्रोडक्ट खाने से कफ या बलगम नहीं बनता है। सिमिलरली केला खाने से भी कफ या बलगम नहीं बनता। ये सारे के सारे प्रोडक्ट बिल्कुल सेफ़ हैं अगर आप फ्रेश यूज़ करते हैं तो। थैंक यू।